बार की बात है भैया, एक घर में दो छोरा आए। तो एक छोरा ब्याह कर लाओ तो साबू खूब भैया लाओ तो बाने ऐसे लड़ा लड़ी करी बाके घर के बातें कतई परेशान है ये। फिर एक दिना कहियो के बाको छोटो छोरा ब्याह कर लाओ बन के पापा में ब्याह कर लाओ बन की। हाँ बन की कैसी भैया रे बन की जैसी तन चावे वैसी भैया लाए। अच्छा बन कैसी बन गूंगी है बन की ठीक है। तो भैया फिर 1-1.5 साल बाद जब वो लड़े तो भैया बर्तन भाड़े ने फेंकई। जब को डोगरा कह रो तेरी बहन की टाँट मारूं कम से कम बोल व्यवहारी लिया तो यूँ तो पतो पड़ती बेटी की बात की गारी कौन को दे रही है। तो ऐसा बनने ये कई लठिया से हाँक रही है और नो करे पे पौ पे पौ।